सबसे ज़रूरी है कि विटामिन सी हम भरपूर मात्रा में लें। ऐसे फ्रूट्स खाएं कि जिनमें विटामिन सी होता है, और उसमें रैंकिंग अगर करें तो विटामिन सी की रेस में सबसे पहले आता है आंवला। आंवला गुणों से भरपूर है, विटामिन सी से भरपूर है। आप आंवला खाइए, किसी भी तरह से अपनी डाइट में उसको इंक्लूड कीजिए पूरे दिन में। चाहे आप किस आंवला कच्चा खाते हैं तो कच्चा खा लीजिए, लेकिन वो खट्टा बहुत होता है, इसलिए कच्चा खाना मुश्किल होता है। हम लोग तो जैसे कॉलेज में थे तो एक आंवला जेब में रख लेते थे, थोड़ी थोड़ी देर में एक एक बाइट खाते रहे, एक आंवला खा लेते थे। बाल इतने हेल्दी, इतने काले शाइनी हो गए थे, बहुत अच्छे लगते थे। लेकिन वो मुश्किल काम है, हर कोई इस तरह नहीं खा सकता है। तो आप उसका मुरब्बा खाइए, चटनी खाइए, अचार बना लीजिए। और नहीं तो सबसे सिंपल है दोस्तों कि आप जब सब्जी बना रहे हैं लास्ट में एक आंवला कस दीजिए, सब्जी खट्टी भी हो जाएगी, टेस्ट भी बढ़ जाएगा, और वो जो आपको एक आंवला खाने का मिशन था वो आपके अंदर चला भी जाएगा। दोस्तों अब बात करते हैं नींबू की। दोस्तों नींबू तो बहुत ही रिच सोर्स है विटामिन सी का, और ये बिल्कुल रेडी टू यूज़ होता ही है, हम सभी जानते हैं। दोस्तों आप इसका रस निकाल कर रख लीजिए, और दाल में, सब्जी में, सैलेड में, जिस भी तरह आप इसको यूज़ कर पाएँ यूज़ कीजिए। शिकंजी बना लीजिए दोस्तों, नहीं तो चटनी आप बना सकते हैं। नींबू का रस, चीनी, नमक, मिर्च मिलाकर उसको खाने के साथ ले लीजिए चटनी की तरह। या फिर दोस्तों कई लोग इसको इस तरह भी लेते हैं कि जैसे कभी कुछ ऑयली आपने खाया, पूरी खाई, भटूरा खाया, तो खाने के बाद गुनगुने पानी में आधे नींबू का रस निचोड़ कर पी लीजिए। तो वो जो एक ऑयली वाली फीलिंग होती है वो ख़त्म हो जाती है, और ये लिवर को भी क्लियर करता है। जो ऑयल आ जाता है हमारी बॉडी में, एक्सेस ऑयल को सब निकाल देता है, नींबू उसको काट देता है। और ये तो हम सभी को पता है कि पतले होने के टिप्स में आता है कि सुबह उठते ही नींबू शहद हल्के गुनगुने पानी में मिलाकर आप पीजिए, तो वो बहुत ही फ़ायदा करता है। एक और जो सीज़नल फ्रूट हमारे पास है विटामिन सी का बहुत ही रिच सोर्स, वो है दोस्तों संतरा, ऑरेंज। ऑरेंज आप खाइए, वैसे भी बहुत टेस्टी होता है, और आप रूटीन में ऑरेंज खाएंगे तो सर्दी ज़ुकाम बिल्कुल आपके पास भी नहीं फटकेगा, और बॉडी की इम्यूनिटी उससे बहुत स्ट्रांग होती है। या फिर ऐसे ही खाइए संतरा छीलकर, वो और ज़्यादा न्यूट्रिशियस होता है, हमारी बॉडी को जो फाइबर की रिक्वायरमेंट होती है वो उसको भी फुलफ़िल करता है। और आप संतरा खाने बैठेंगे तो 2 संतरे तो आप आराम से खा सकते हैं, और इतना पोर्शन सफिशिएंट है, 2 संतरे दिन में आप खाइए, वो सफिशिएंट है हमारी बॉडी को इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए। दोस्तों एक बात जो यहाँ पर इम्पोर्टेंट है वो ये कि हमें जो ये करना है काम इम्यूनिटी बढ़ाने वाला, और जो हमें ये चेंजेस लाने हैं, ये हमें डेली रूटीन पर करने हैं। ऐसा नहीं है कि आप एक दिन खाएंगे और आप सोचें कि मेरी इम्यूनिटी बढ़ गई, ऐसा नहीं होता। ये काम आपको डेली करना है, या आपको अपने लाइफस्टाइल में लाना है, अपने रूटीन का एक पार्ट बनाना है कि मुझे ये खाना ही है, मुझे ये अपनी डाइट में डेली इंक्लूड करना ही है। तभी हम देखेंगे कि धीरे-धीरे बॉडी में कुछ भी एकदम से नहीं होता, स्पेशली जब हम कोई इम्प्रूवमेंट करने की कोशिश करते हैं, बिगड़ तो एकदम जाता है, एकदम से दिखता है कि ये प्रॉब्लम हो गई। लेकिन जब हम उसको ठीक करने की कोशिश करते हैं, या हम कुछ इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं, तो उसके लिए टाइम लगता है। वो रिज़ल्ट जब आप सतत प्रयास करते रहते हैं कुछ महीनों तक लगातार, तब आप देखते हैं कि हाँ, ये तो एक बड़ा अच्छा चेंज मेरी बॉडी में आया है। जो मैंने सब्र से मेहनत करी है इतने टाइम में, इतने पिछले पीरियड में, उसका रिज़ल्ट अब मेरी बॉडी पर दिखने लगा है। चलिए फिर से बात करते हैं हम अपने फ्रूट्स की ही। तो इन सब के अलावा दोस्तों और जो फ्रूट्स हैं जो इम्यूनिटी बढ़ाने में ज़्यादा हेल्प करते हैं, जो सीधा हमारी इम्यूनिटी में इम्पैक्ट डालते हैं, वो हैं मौसमी, पपाया, कीवी। ये सब हमारी इम्यूनिटी बढ़ाने में, इम्यूनिटी को बूस्ट करने में बहुत हेल्प करते हैं। आप इनको रूटीन में खाइए, बदल-बदल कर, कभी कोई फ्रूट खाया, कभी कोई फ्रूट खाया, जो आपको जो मौसम में हो, जो टेस्टी आ रहा हो, जो आपके बजट में हो, वो लाइए और खाइए। दोस्तों फ्रूट्स के अलावा हमारे किचन में और भी कुछ ऐसे सामान हैं जो हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाने में बहुत हेल्प करते हैं, और जिसको हम सभी जानते हैं, हल्दी। दोस्तों हल्दी के इतने गुण हैं कि हम गिनती नहीं कर सकते। उसके गुणों की महिमा जितनी गाई जाए उतनी कम है। हम सभी, मेरे ख्याल से शायद ही कोई ऐसा होगा जिसने बचपन में हल्दी का दूध नहीं पिया होगा। चोट लगने में, बुखार होने में, खांसी जुकाम हो गया, यहाँ तक कि टाइफाइड वगैरह में भी बच्चों को हल्दी का दूध दिया जाता है। जो बच्चे बार बार बीमार पड़ते हैं, सर्दियों में शरीर को गर्म रखने के लिए
हल्दी का दूध सबसे पहले दिया जाता है कि आप हल्दी का दूध पीजिए तो आपकी शरीर की इम्यूनिटी बढ़ेगी, तो अपने आप रोग निकल कर भागेंगे, आपसे रोग दूर रहेंगे, आप जल्दी से बीमार नहीं पड़ेंगे। यहाँ तक कि डॉक्टर्स ने तो इसको हल्दी के दूध को गोल्डन मिल्क कहा है। दोस्तों दही बहुत फ़ायदा करती है हमारी इम्यूनिटी बढ़ाने में। दही से मेटाबॉलिज्म बहुत इम्प्रूव होता है, जिससे हमारा खाना अच्छे से डाइजेस्ट होता है, तो हमारे शरीर की इम्यूनिटी बढ़ती है। जो हम खाना खा रहे हैं उसके जो भी न्यूट्रिएंट्स हैं, जो भी मिनरल्स हैं, वो हमारी बॉडी में अच्छे से एब्जॉर्ब होते हैं, हमारे शरीर को लगते हैं, तो हमारी इम्यूनिटी उससे बूस्टअप होती है। अब देखते हैं कुछ जड़ी बूटियों की तरफ जो हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए एक मैजिक की तरह से काम करती हैं। इसमें सबसे पहले नाम आता है गिलोय का। दोस्तों गिलोय बहुत फ़ायदा करती है हमारी बॉडी को हेल्दी बनाने में, फिट बनाने में, हमारी बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ाने में। गिलोय हमारा खून साफ़ करती है बॉडी का। और गिलोय से दोस्तों कितना भी हाई फीवर हो, 103, 104 फीवर हो, प्लेटलेट्स गिर रही हों, किसी को डेंगू हो, मलेरिया हो, आप गिलोय का काढ़ा बनाकर पिलाइए और एकदम आप देखेंगे कि बीमारी भागने लगी है। जो भी आदमी बीमार है वो रिकवर करने लगा है। इसके अलावा गिलोय खांसी को ठीक करने में हेल्प करती है। गिलोय से इंसुलिन बॉडी में बनना शुरू हो जाता है। जो लोग डायबिटिक हों और इंसुलिन नहीं बनता है बॉडी में, अगर गिलोय का वो सेवन करते हैं तो उससे बॉडी में इंसुलिन तक बनना शुरू हो जाता है। तो गिलोय का दोस्तों सेवन करिए, काढ़ा बनाइए, घर में पीजिए, सबको पिलाइए और हेल्दी रहिए। गिलोय के बाद हम अब दूसरी औषधि के बारे में बात करें जो इम्यूनिटी बढ़ाने में फ़ायदा करती है दोस्तों, वो है नीम। नीम के बारे में हम सभी अपने बड़े बुज़ुर्गों से हमेशा सुनते आए हैं कि नीम कितनी फ़ायदेमंद है। नीम से किसी भी तरह का स्किन प्रॉब्लम हो, कहीं आपको फुंसी निकली हुई हो, कोई आपको बालों में डैंड्रफ हो, या कहते हैं कि इसका फेस पैक बनाकर लगाइए तो उससे रंग भी साफ़ होता है। दोस्तों नीम से खून भी साफ़ होता है हमारी बॉडी का और इससे इम्यूनिटी तो बहुत ज़्यादा बढ़ती ही है। नेक्स्ट जो औषधि मैं आपको बताने जा रही हूँ दोस्तों, वो कॉमनली हमारे सभी के घरों पर मिल जाएगी और वो है तुलसी। तुलसी को दोस्तों औषधियों की रानी कहा गया है। तुलसी को पूजा जाता है, उसमें इतने गुण हैं कि हमारी भारतीय संस्कृति में लोग उसकी पूजा तक करते हैं। और जो उसका दैवी रूप माना गया है, उसको जो पार्वती माँ का रूप माना गया है, वो तो है ही है। बाकी आप देखेंगे तुलसी के पत्तों में तो विटामिन ए, बी, सी, कैल्शियम, आयरन, जिंक, ओमेगा 3, मैग्नीशियम, मैग्नीज, इतने उसमें मिनरल्स होते हैं। तो आप देखिए कितना वो हमें फ़ायदा करेगी अगर हम तुलसी कंज्यूम करते हैं तो। तुलसी का इलाज आयुर्वेद में भी किया जाता है। तुलसी से इलाज नेचुरोपैथ में भी किया जाता है। तुलसी से सर्दी खांसी जैसी प्रॉब्लम्स तो चुटकियों में ठीक हो जाती हैं। आप तुलसी पानी में पका लीजिए और पानी जब रिड्यूस होके हाफ रह जाए तो उस पानी को आप पीजिए, तो आप देखेंगे कि एकदम से सर्दी जुकाम में फ़र्क पड़ा है। तुलसी स्ट्रेस लेवल को कम करती है और कहते हैं कि जिनको स्टोन्स की प्रॉब्लम होती है उसी तुलसी फ़ायदा करती है और तुलसी हमारी इम्यूनिटी को भी बूस्टअप करती है। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अब वक्त है आप लोगों को बाय बाय कहने का। और अगर आप लोग इसमें से किसी भी टॉपिक पर और ज़्यादा जानकारी लेना चाहें या किसी और टॉपिक पर आपको कुछ जानना हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा। और अगर आपको ये सारी जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप और मेरे वीडियोज़ देखते रहना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बाय बाय।